जी हाँ, तो दोस्तों सबसे पहले आपको आना होगा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो स्क्रीन पर आने के बाद प्ले स्टोर पे जाना होगा। प्ले स्टोर से माई रिंगटोन एप्लीकेशन को आपने डाउनलोड करना होगा। माई रिंगटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको आना होगा और इसको ओपन करना होगा। तो इस पर आने के बाद आपने यहाँ पे कोई भी सेलेक्ट करना है और यहाँ पे अपने नेम लिख लेना है और यहाँ पे कोई ऑप्शन लिखा हुआ है वो इसमें कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे इसकी जो लैंग्वेज है उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं कोई भी ज़ुबान में। तो यहाँ पे फीमेल की आवाज़ और मेल की आवाज़ में आप बना सकते हैं और यहाँ पे इसको बैकग्राउंड म्यूज़िक भी लगवा सकते हैं। तो यहाँ से इसको प्ले करके चेक भी कर सकते हैं। बज रहा है। यहाँ से प्ले करके चेक करने के बाद यहाँ से आप सेव भी कर सकते हैं इसको।